بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ولا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جاز زندگی مدینہ سے جوں کے ہوا کے رنگ جاز زندگی مدینہ سے جوں کے ہوا کے رنگ شاہد کی حضور وفا ہے انا کے رنگ یا زندگی مدینہ سے چوکے ہوا کے را شاہد کی حضور کفا ہے بنا کے را کچھ ہم بھی اپنا چہرے پر ایک سوال لیں ابو بکر سے آئین عشق و وفا کے را دنیا مسلمہ پہ بہت ہی تنگ ہو گئی فاروق اعظم کے دور کے دو نقشے اٹھا کے را جن سے گناہ نے ہمیں معروم کر دیا عثمان کے غزاری شرم و حیا کے لا مغرب کی گلیوں میں مارا مارا پھر ہے بدائے علم دروازے علم سے خیال جا کے لا نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دیکھے نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے سبحان اللہ میرے نہایت واجب احترام بزرگوں مسلک آل و سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے اور یوں نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہمارے آج کے جلسے کا عنوان ہے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و اہل بیت کانفرنس ہمارے آج کے جلسے کے عنوان کے دو حصے ہیں نمبر ایک سیرت مصطفیٰ نمبر دو عظمت اہل بیت جلسے کی انتظامیہ نے مجھے یہ بات فرمائی کہ سیرت گفتگو تمہیں کرنی ہے اور اہل بیت کے عنوان پر گفتگو استاد الحدیث استاد محترم مفتی محمد ظاہر دامت برکاتہ فرمائیں گے اپنے عنوان پر حضرت دامت برکاتہ گفتگو فرما چکے ہیں اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر مختلف بحثیں ذہن میں ہیں اور مختلف عنوانات پر میرا ارادہ بھی یہ تھا کہ مفصل آپ کی خدمت گفتگو کرتا سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض چند وہ ہیں کہ جو عموماً خطباء ارشاد فرماتے ہیں لیکن میں سیرت عنوان کے ان پہلوؤں کا تذکرہ ضروری سمجھتا ہوں کہ جس کا تعلق براہ راست عقیدے اور نظریے کے ساتھ ہے اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو میں اس انداز میں بیان کر جاؤں کہ جس میں عقائد اور نظریات پر گفتگو نہ ہو میں سمجھتا ہوں سیرت بیان کرنے اور سننے پر اجر و ثواب تو ملے گا لیکن اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ عقائد اور نظریات کی صداقت بہت ضروری ہے اس لیے کہ اس وقت پوری دنیا میں عموماً اور پاکستان میں خصوصاً نظریات اہل سنت والجماعت پر مسلسل حملے ہو رہے ہیں اور اکثر حملے ان کی طرف سے ہیں جو ہمارے نہیں اور وہ کہتے ہیں ہم تمہارے نہیں
और बात संदेह उनकी तरफ से है कि जो हमारे नहीं मगर वो धोखा देने की कहते हैं कि हम तुम्हारे हमारा सिर्फ वो शख्स है कि जिससे हमारा अकीदा और नजरिया मिलता है। मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करूँगा कि जिस दावत में इखलास भी हो और इस दावत में खलूस भी हो और उसके साथ साथ उस दावत में वहदत और तौहीद भी हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको ज़रूर कामयाबी से अम्तिनाफ फरमाते हैं। कब्र में भी हम और बातिन में अलग होना है, माशर में भी हमने और बातिन में अलग होना है, उसके बाद भी बातिन और हमने अलग होना है, तो क्यों ना आज ही हम बातिन से बेजारी का ऐलान कर दें। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तस्करा उस्ताद फरमा रहे थे, उनकी बहुत सारी खसूसियात में से बड़ी खूबी ये है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बातिन अगरचे बाप था उससे बरात का ऐलान किया है। हमारे अमूमन कभी बाज हजरात कहते हैं कि मौलाना अकीदा बयान करते वक्त इस बात का ख्याल करें कि फलां बुजुर्ग आदमी हैं उनके ऊपर ज़द ना है। मैंने कहा अगर कुरान करीम को देखें आप हजरात, क्या बुजुर्ग का मानना यह है कि उम्र बड़ी हो? मेरे ख्याल में शैतान से ज्यादा किसी की उम्र नहीं है। अगर आपके यहाँ बुजुर्ग से मुराद ये है कि इबादत बहुत करता हो, आसमान के चप्पे चप्पे पे इबादत शैतान ने की है। अगर हमारे यहाँ बुजुर्ग होने का मानना यह है कि आलिम बहुत बड़ा हो, तो शैतान ऐसा आलिम था कि मुनाजरा बराह खुदा से कर रहा था। आप किससे मुनाजरा करोगे? और शैतान ने खुदा को चैलेंज किया, खुदा को, छोटी बात नहीं है। आज मुझे कभी लोग कहते हैं कि मांगा गुमन साहब फला ने चैलेंज किया फला ने किया, मैंने कहा चैलेंज करते रहेंगे इंशाल्लाह सामने नहीं आने इंशाल्लाह। मैं अल्लाह के साथ पे भरोसा करके कहता हूँ यहाँ भी मौजूद होंगे, मैं गुफ्तगू करके चला जाऊँगा, मेरे जाने के बाद बात करेंगे, जब तक मैं रहूँगा हरगिज बात नहीं करेंगे। मुझे अल्लाह की ज़ात पर बड़ा कामिल भरोसा है इंशाल्लाह। मैं गुजारिश कर रहा हूँ शैतान इतना बड़ा आलिम था, बराह रास्त वो चैलेंज अल्लाह की ज़ात पर कर रहा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शैतान से पूछा कि जब मैंने तुझे हुक्म दिया कि सजदा कर हजरत आदम को, तूने सजदा क्यों नहीं किया? मैं मना कम तस्जदा लिमा खलक्त बियदैया अस्तकबरत अम कुंत मिन अलआली। तो शैतान ने कहा था अना खैरुन मिन्हु खलक्तनी मिन नारिन व खलक्तहू मिन तीन। अल्लाह ने मुझे आग से बनाया है, आग नीचे चलाओ तब भी ऊपर जाती है, आदम को मट्टी से बनाया है, मट्टी ऊपर फेंको तब भी नीचे आती है, भला बुलंदी वाला पस्ती वाले को सजदा करता है। अल्लाह फरमाए तबाह हो जा, निकल गया यहाँ से, मुझसे बात दलील मांगता है, मैं अल्लाह दलाइल का मोहताज नहीं, मेरे तो हुक्म चलते। तो शैतान चैलेंज कर रहा था, लेकिन कुरान उठा के देख लो, कुरान कहता है फैजा करा तो कुरान फस्ताइज बिल्लाह की मैंने शैतान बजी। अगर कुरान को पढ़ना है तो शैतान को मर्दूद कहना है, उम्र ज्यादा है मर्दूद तब भी कहना है, इलम मौजूद है मर्दूद तब भी कहना है, इबादत के सजदे मौजूद है मर्दूद तब भी कहना है। उसकी वजह ये थी कि शैतान का हमारा नजरिया अकीदा नहीं मिलता। आज दुनिया में अकीदे की जग है, और मैं बड़ी अलहमदिल्लाह ताला तहदीस पे नेमत के तौर पे कहता हूँ, अल्लाह ने देवबंद को ये एजाज बख्शा है कि दुनिया में जब भी बातिल की तारीख चली है, देवबंद ने खोल के बातिल का ताकुब भी किया है, अपने दलाइल को खुलकर बयान भी किया है। मैं भी आप हजरात की खिदमत में अपने नजरियात के हवाले से गुफ्तगू करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें बात समझने की तौफीक अता फरमाए। हमारे जलसे के उनवान का हिस्सा जो मुझे मिला है उसका नाम है सीरत मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा से मुराद खातमुल अंबिया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी है। हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुनियादी काम क्या है? मेरे नबी का बुनियादी काम वो है जो उस कलमे से पता चलता है जो कलमा खुदा ने हमें दिया है,
फरमाया तुम्हारा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, जहां तुमने मेरी तौहीद का ऐलान करना है वहां मेरे पैगंबर की रिसालत का ऐलान भी करना है। मेरे नबी का बुनियादी काम यह है, वो खालिक से इल्म और अमल ले लेते हैं, मखलूक को इल्म और अमल दे देते हैं। इबादत हमने खुदा की करनी है, लेकिन इताअत हम पैगंबर की करते हैं। उसकी वजह यह है, अगरचे इबादत खुदा की करनी है, इबादत का मानना है अहकाम खुदाबंदी को बजा लाना। बंदा किसी के हुक्म पे अमल तब करता है उसको देखे या उसको सुने। हम खुदा को देख भी नहीं सकते, खुदा को सुन भी नहीं सकते, फिर अल्लाह के हुक्म पे अमल कैसे करेंगे। अल्लाह ने अपने और हमारे दरमियान उस जाते पैगंबर को दिया है, देवबंद का अकीदा है कि जिस पैगंबर ने खुदा की जात को देखा है और खुदा की बात को सुना है। हमारा नजरिया है खुदा की जात को देखा है और खुदा की बात को सुना है। और अल्लाह ने इरादा ये फरमाया, वमा यकिबु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। जब ये पैगंबर बोलता है, अगर जे जबान इसकी होती है लेकिन बात को मेरी करता है। मैं यूं तेरे रसूल फकत अता अल्लाह, जो बात मेरे पैगंबर की मानेगा वो बात मेरी मानेगा। अल्लाह का पैगंबर अल्लाह के हमारे दरमियान वास्ता है। मैं यूं कहूंगा कि नबी खुदा के हमारे दरमियान वास्ता है। अल्लाह का पैगाम नबी हम तक पहुंचाते हैं और दुनिया में पैगाम के दो सूरतें चला करती हैं। मैं इस अंदाज में गुफ्तगू आपकी खिदमत में करूंगा कि रसालत का माना भी समझ आए और बहुत सारे नजरियात आपके सामने कुरान और सुन्नत की रोशनी में आ जाए। पैगंबर का काम क्या था? खुदा से पैगाम को लेके उम्मत को देना है। और दुनिया में पैगाम दो तरह से चलता है। पैगाम का एक तरह ये है कि आप हजरात ने जलसा रखा, आपने इश्तेहार छपवा दिया, उसमें उनवान भी दे दिया, आने वाले खतीब का नाम भी दे दिया, खतीब के अलकाब भी दे दिए। और एक हमारे यहाँ जलसा यूं चलता है, बगैर इश्तेहार के प्रोग्राम रखा, मस्जिद की इंतजामिया ने उलमा का इजलास बुला के कहा फला मस्जिद में जलसा है, अपनी अपनी मस्जिद में ऐलान कर दो। उलमा ने ऐलान फरमाए हैं, लेकिन कोई बंदा अपनी जबान में ऐलान और लफ्जों में करता है, कोई बंदा और लफ्जों में करता है। कोई बंदा कहते हैं इबादत नमाज निशा फला जगह पे दरसे कुरान होगा, कोई कहता है दरसे हदीस होगा, कोई कहता है ईमान और यकीन की बात होगी, कोई कहता है फला मौजू पर गुफ्तगू होगी। हर बंदे के अल्फाज अपने हैं, लेकिन मुराद सबकी यही है कि फला जगह पे बयान होगा। अगर इश्तेहार छपवा के जलसे का पैगाम दिया, उसमें अल्फाज भी आपके हैं और मुराद भी आपकी है। बगैर इश्तेहार छपवाए जलसा रखा, उसमें अल्फाज ऐलान करने वाले के हैं और मुराद आपकी है। तो दुनिया में पैगाम दो तरह से चलता है, कभी पैगाम देने वाले को अल्फाज भी देते हैं और कभी पैगाम देने वाले को मुराद देते हैं। अल्फाज पैगाम दे जाने वाला अपने पेश करता है। अगर यूं न समझाए, मैं एक मिसाल और देता हूँ आसानी से बात समझाने के लिए कि दुनिया में निकाह की तकरीबात होती है और निकाह के मौके पे दोस्त अहबाब को जमा करते हैं, कभी शादी कार्ड छपवा के जमा करते हैं, कभी बगैर शादी कार्ड छपवाए जमा करते हैं। अगर शादी कार्ड छपवा के जमा किया, उसमें अल्फाज भी आपके हैं, मुराद भी आपकी है। और अगर बगैर शादी कार्ड के बदरिया नाई मिसाल के तौर पे आपने बुलाया, उसमें अल्फाज पैगाम ले जाने वाले भी हैं और मुराद आपकी है। बिल्कुल किसी तरह अल्लाह अपने पैगंबर के जरिए उम्मत को पैगाम देते हैं, कभी मुराद भी खुदा की होती है, अल्फाज भी खुदा के होते हैं, और कभी मुराद खुदा की होती है, अल्फाज मुस्तफा के होते हैं। अगर मुराद खुदा की हो, अल्फाज भी खुदा के हो, इस पैगाम का नाम कुरान है। अगर मुराद खुदा की हो, अल्फाज मुस्तफा के हो, इस पैगाम का नाम हदीस है। हम कुरान भी मानते हैं, हदीस भी मानते हैं।
हम कुरान भी मानते हैं, हदीस भी मानते हैं। ये मेरी तरह मैंने अर्ज किया है, अगर मुराद खुदा की हो, अल्फाज भी खुदा के हो, पैगाम का नाम बोलिए, पैगाम का नाम अगर मुराद खुदा की हो, अल्फाज मुस्तफा के हो, पैगाम का नाम हम कुरान भी मानते हैं हदीस, बोलिए कुरान भी मानते हैं हदीस। कुरान का मानना भी ईमान है, हदीस का मानना भी कुरान न माने तब भी बेईमान है, हदीस न माने तब भी आप बोलते हैं कुरान न माने तब भी बेईमान है, हदीस न माने तब भी, बोलिए ना। देखिए मेरा कसूर नहीं है कि बिला तरबी मुझे 12 बजे लाए हैं, मेरा कसूर तो नहीं, मैंने तो मगरिब की नमाज आपके अफसाबाद में आकर पढ़ी। मैं बड़े अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, मुल्क और बिरून मुल्क में एक मेरा मेजबान ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहे कि ये बंदा वक्त पे नहीं आता, कोई मेजबान मुझे तलाश करने से मिलेगा। मेरा हर जलसे पर गिला होता है कि मुझे वक्त पे नहीं आता, मेरे बारे में गिला कोई नहीं करेगा वक्त पे आता नहीं, मुझे गिला होता है कि मुझे स्टेज पर वक्त पे लाते नहीं। मैं कहता हूँ जिस तरह वक्त पे मैं आता हूँ इसी तरह वक्त पे आप मुझे लाए, मुझे खुल के बोलने का मौका मिले। मैं बड़ा खुश हूँ, मेरे इन हजरात से मैंने कहा था कि मैं खुला किसी हाल में बयान रखें, लेकिन वक्त मुझे खुला था, 1.5-2 घंटे मैं वो बात करूँ, फिर आपका बात लोग चिट्ठे लिखे, मैं उन चिट्ठों का जवाब दूँ। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो एक जलसा आधी सफाई कर देंगे इंशाल्लाह, और मेरे जल से एक बात जलसी होनी है, उसके बाद जलसा होगा पूरी सफाई कर देंगे इंशाल्लाह। लेकिन तरतीब बदल गई, अब मेरा कसूर का नहीं है, मैं फिर भी कोशिश करता हूँ बात समझाने के लिए। मैं महसूस करता हूँ कि आपको नींद आ रही है, जिस तरह मैं महसूस करता हूँ आपको नींद आ रही है, थोड़ी देर पहले आप महसूस कर रहे थे मुझे भी नींद आ रही है, तो मैं आपकी कमजोरी का भी साथ करता हूँ, अपनी कमजोरी का भी साथ कह करता हूँ, तो समझे अगर मुराद खुदा हो, अल्फाज खुदा हो, पैगाम का नाम बोलते हैं, पैगाम का नाम अगर मुराद खुदा हो, अल्फाज मुस्तफा हो, पैगाम का नाम कुरान का मानना भी ईमान है, हदीस का मानना भी ईमान, अगर कुरान न माने बोलो ना, कुरान न माने हदीस न माने मैं आपके जैसे वो बात करूंगा कि जिसका कोई इनकार नहीं कर सकेगा, वो ये नहीं कहेगा कि फिरका वालियत है। मैं कहता हूँ कुरान भी मानो, हदीस भी मानो, ये इत्तेफाक की बात है, इख्तलाफी बात है। मैं 4-5 मिसालें देता हूँ ताकि आप समझें कुरान क्या कहता है और आपके इलम में हो कि हदीस क्या कहती है। मिसाल नंबर 1, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम को पैदा फरमाया। मैं बड़ी बात समीर से मिलकर कह रहा हूँ, आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, हजरत आदम जन्नत में रहे, तवज्जो करना कहाँ रहे, जन्नत में रहे। अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और जन्नत में रखा और ये हुक्म दिया कि आपने इस तरफ के करीब नहीं जाना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम चले गए, लेकिन जाकर आदम अलैहिस्सलाम ने गुनाह नहीं किया। क्यों? फनासी आदम, हजरत आदम भूल गए थे, और आदमी भूल कर भी काम करने से गुनाह नहीं करते, बोलिए इसे गुनाह नहीं करते। लेकिन आदम अलैहिस्सलाम को फिर भी गुनाह ने डांट दिया है, फिर भी जन्नत से निकाल दिया है, फिर भी जमीन पर भेज दिया है। आदम और हव्वा 40 साल तक रोते रहे हैं, तो बाद लोग कहते हैं गुनाह नहीं था तो रोए क्यों थे, गुनाह नहीं था तो माफी क्यों मांगी है। मैंने कहा बात याद रखना, नबी का भूल जाना और है, उम्मती का भूल जाना और है, नबी का भूल जाना और है, उम्मती का भूल जाना और है। अगर कोई आदमी रोजा रखे और भूल कर खा ले तो रोजा बोलते हैं ना, अगर भूल कर रोजा रखे और भूल कर पी ले तो रोजा, लेकिन नमाज पढ़े और भूल कर नमाज में बात कर ले तो नमाज बोलिए ना, नमाज फर्क क्या है। अगर रोजे में भूल कर खाया तो रोजा नहीं टूटा, नमाज में भूल कर बात किया तो नमाज टूट गई। इसका मतलब ये कि भूल जाना अलग अलग होता है, एक भूल जाना नमाज वाले का है, एक भूल जाना रोजे वाले का है, एक भूल जाना नबी का है, एक भूल जाना उम्मती का है। उम्मती का भूल जाना और होता है और नबी का भूल जाना और होता है। तवज्जो रखना, जो बंदा रोजे में है ये आलमे मुशाहदा में नहीं है, आलमे नबूवत में मुझे सुने, और जो आदमी नमाज में है वो आलमे मुशाहदा में है। आलमे मुशाहदा का माना तवज्जो, आदमी नमाज में खड़ा है, अल्लाह से बातें कर रहा है,
जब कुरान पढ़ता है तो अल्लाह इससे बातें कर रहा है, जब ये नमाज में बोलता है तो अल्लाह से बातें करता है, और जब कुरान पढ़ता है तो अल्लाह थोड़ी ना अल्लाह इससे बातें करता है, नमाज में अल्लाह से बातें कर रहा है ये मुशाहदा है, और रोजे में खुदा से बातें नहीं करता ये बेबूबत है, तो नबी पर जिब्रील उतर रहा है ये मुशाहदा है, उम्मती पे नहीं उतरता बेबूबत है, आलम बेबूबत का भूल जाना और है, आलम मुशाहदा का भूल जाना और है, रोजेदार का भूल जाना ऐसे जैसे उम्मती भूला है, और नमाजी का भूल जाना ऐसे जैसे नबी भूला है, रोजेदार भूल जाए तो माफ है, नमाजी भूल जाए तो डांट पड़ती है, लेकिन गुनाह फिर भी नहीं है, भूल कर बात की है नमाज टूट गई दोबारा पढ़े लेकिन गुनाह फिर भी नहीं है, और रोजे में भूल कर खा लिया गुनाह भी नहीं है, रोजा भी नहीं टूटता। मैं एक बात और समझाता हूँ, नबी और उम्मती के भूलने में क्या फर्क है, उम्मती के नबी के जिम्मे एक काम, उम्मती के जिम्मे कई काम थे, नबी के जिम्मे एक काम है दावत तबलीग अल्लाह की तरफ बुलाना, ये पैगंबर के जिम्मे काम है। मैं इससे बढ़ के कहूंगा, मैं मिसाल देकर जरा बात कहता हूँ, आप हजरात ने बाजार में बेटे को भेजा, 100 रुपया दिया, कहा बेटा इसमें 10 रुपए की अदरक लाओ, 10 रुपए का धनिया लाओ, 10 रुपए की हरी मिर्च लाओ, आप साथ अदरक लाओ, लहसुन लाओ, थोम लाओ, की चीजें उसको दी। वो लड़का बाजार में गया वापिस आया, आपने सामान देखा तो इसमें अदरक नहीं है, वो बच्चा कहता है जी मैं भूल गया, आप बताओ उस बेटे को डांटोगे, बोलिए ना नहीं डांटेंगे। आपने बेटे को 10 रुपए दिए, कहा बेटा बाजार से अदरक लाओ, वो दुकान से वापस आया, आपने पूछा अदरक लाए, वो कहता है भूल गया, अब डांटोगे या नहीं, बोलिए ना। तो जब उसके जिम्मे 10 काम थे, एक काम में भूल गया तो डांट नहीं पड़ती, और जिस किसी में एक काम वो भूल जाए तो डांट, अल्लाह का मैं आदम को ने कुछ भी नहीं, सिर्फ एक तरफ से भी नहीं जाना, आदम भूल गए हैं तो डांट पड़ गई है ना, आदम भूल गए हैं तो डांट पड़ गई है। मैं कहता हूँ तवज्जो रखना, लेकिन जिस किसी में एक काम हो, नमाजी किसी में एक काम है अल्लाह से बात करना, और रोजेदार किसी में एक काम है, इससे नमाज भी पढ़नी है, इससे बाजार भी जाना है, किसे तलावत भी करनी है, कारोबार भी करना है, नमाजी ने कुछ भी नहीं करना सवाई अल्लाह से बातें करने के, तो जिस किसी में एक काम का उसमें भी भूल जाए तो डांट पड़ती है, जिसमें एक काम हो भूल जाए तो डांट नहीं पड़ती। मैं बताइए रहा था आदम जिस नाम भूल गए हैं गुनाह नहीं है, लेकिन डांट क्यों पड़ी है, नबी का भूल जाना और है, उम्मती का भूल जाना और है, आदम जिस नाम भूले हैं, आदम जिस नाम ने अल्लाह से दुआएं मांगी है, एक दुआ वो जो कुरान में है और एक वो दुआ जो हदीस मुबारक में है, कुरान करीम में दुआ रब्बना ज़लमना अनफुसना वइलम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, अल्लाह तो मुझे माफ कर दे अगर आपने माफ ना किया मेरा बड़ा नुकसान होगा, और एक दुआ मुस्तदरक सहीहैन में है, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया, اللهم اني اسالك بمحمد اللهم اني اسالك بحق محمد ان تغفر لي, اللہ تجھے میرے محمد کا واسطہ مجھے معاف کر دے, حضرت آدم نے حضرت محمد کا وسیلہ دے کر خدا سے مانگا ہے, اے اللہ تجھے تیرے محمد کا وسیلہ دے کر مانگا مجھے معاف کر دے, اللہ نے پوچھا اے آدم ابھی تک تو میں نے اپنے محمد کو پیدا نہیں کیا, تو نے میرے محمد کو کیسے پہچانا ہے, کئی بار اب تک محمد ہمارا کافروں کو, حضرت آدم نے عرض کیا لما خلقتنی بیدک, اے اللہ جب آپ نے پیدا فرمایا تھا رفع تو راسی میں نے سر اٹھایا, فرعیت والا قواب عرش مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں نے عرش پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا دیکھا تھا, فعرفت انک لم تزد فی رسمک الا حق الخلق الیک, میں نے اسی دن پہچان لیا پوری کائنات میں تجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ معروف کوئی نہیں ہے, اس لیے میں نے ان کا وسیلہ دے کر دعا مانگی ہے, اللہ رب العزت نے فرمایا صدقت یا آدم, اے آدم تو نے بالکل سچ کہا ہے, تو نے بالکل سچ کہا ہے, سال بنی بحقی کر دفع کر,
मुझे पूरी कायनात में उनसे ज्यादा महबूब भी कोई नहीं। इन्होंने हक और खत के रहिया तुझे उनका वसीला देकर दुआ मांगी। ऐ आदम, मैंने तुझे माफ कर दिया है, अब तवज्जो रखना। हजरत आदम की एक दुआ जो कुरान में है और एक दुआ जो हदीस में है। कुरान में हजरत आदम की वो दुआ जो बगैर वसीले वाली है और हदीस में वो दुआ जो वसीले वाली है। हम कहते हैं बगैर वसीले के दुआ मांगना भी जायज है, क्योंकि इसका तस्करा कुरान में है। वसीले वाली दुआ मांगना भी जायज है, क्योंकि इसका तस्करा हदीस में है। हम कुरान भी मानते हैं, हदीस भी मानते हैं। सुभान अल्लाह। हम कुरान भी मानते हैं, हदीस भी मानते हैं। बात में डाल दी, बात उतना बड़ा झूठ बोलते हैं लोग। कहते हैं कि ना देखो, अगर वसीले के साथ दुआ होती तो कुरान में ना होती। मैंने कहा भी कुरान भी ईमान है, हदीस भी ईमान है। कुरान भी ईमान है, हदीस भी ईमान है। अल्लाह के नबी का जी चाहे कुरान पढ़ के मसला बता दे, अल्लाह के नबी का जी चाहे तो हदीस पढ़ के मसला बता दे। कोई बंदा नबी को कवाल कर सकता है कि आपने कुरान पढ़ के मसला क्यों नहीं बताया? मैं लाहौर एक मतलब खाने पर था तो मेजबान ने एक दोस्त को लाया, उन्होंने कहा कि मसला पूछना चाहता है। मैंने कहा लाओ। मैंने पूछा कि क्या मसला है, तवज्जो रखना। मेरे कहते जी मौलाना साहब, ये जिस कब्र में मुर्दे को दफन करते हैं, क्या इस कब्र में अजाब और सवाब होता है? मैंने कहा तेरा क्या ख्याल है, आप जल्दी जवाब न दिया करें, पहले उसका ख्याल भी पूछ लिया करें। आप अगर बड़ी जल्दी जवाब देते हैं फंस जाते हैं। दलील अपने जिम्मे न लें, दलील उसके जिम्मे लगाया करें। मैं अक्सर उलमा की खिदमत में करता हूँ, वो कुछ दिन आपने मुझे अपनी खिदमत का मौका फराहम करवाए। हमने अभी 9 जुलाई से लेकर 20 जुलाई तक 12 दिन का कोर्स मस्जिद तालुसुन्नत वल जमात 87 जुलाई सरगोधा महाराष्ट्र उलमा के लिए रखा है, और आवाम के हर अंग्रेजी माह की पहली जुमेरात जोर से लेकर जुम्मा हफ्ता जोर तक 3 दिन का कोर्स आप महीने में जिस महीने में आना चाहे तशरीफ लाएं, बिस्तर अपना साथ लाएं, किराया अपने जेब में डालें, खाना और पुराना हमारे जिम्मे। इनके लिए 3 दिन का कोर्स है, तो जो बंदा सवाल करे ना अपने खाते में डालें, दलील उसके जिम्मे डालें। मैंने कहा तेरा क्या ख्याल है, कहते मेरा तो ख्याल है नहीं होता। मैंने कहा क्यों नहीं होता, कहते उसकी वजह अगर इस कब्र में अजाब और सवाब होता तो कुरान में जिक्र होता, जब कुरान नहीं तो मैं नहीं मानता। मैंने कहा मसला साफ हो गया, इसका माना जो बात कुरान में वो मानेंगे, जो कुरान में वो नहीं मानेंगे। कहते कुरान में होगी तो मानेंगे, नहीं होगी तो नहीं मानेंगे। मैंने कहा अच्छा, आपके यहाँ को बंदा फौत हो जाए तो तुम सबसे पहले क्या करते हो? कहते जी गुस्ल देते हैं। मैंने कहा फिर? कहते कफन देते हैं। मैंने कहा फिर? कहते जनाजा पढ़ते हैं। मैंने कहा फिर? कहते दफन करते हैं। मैंने कहा फिर? कहते फिर वापस आ जाते हैं। मैंने कहा तो हिंदू तुमसे पूछे कि तुम जो अपने अबू जान को गुस्ल देते हो, क्या कुरान में लिखा है अबू को गुस्ल देना? क्या कुरान में लिखा है अबू को कफन देना? क्या कुरान में लिखा है इसके जनाजा पढ़ना? कुरान में लिखा है इसको कब्र में दफन करना? मेरे कहते जी कुरान में तो नहीं है। तो मैंने कहा तुम अपने अबू जान को गुस्ल क्यों देते हो? कहते जी अगर कुरान में नहीं है तो हदीस में तो है ना। मैंने कहा जिस तरह हदीस में 4 चीजें हैं, पानी भी तो है ना। सुभान अल्लाह। नहीं समझा, ये 4 कुरान में नहीं थी तुमने मान ली है, और 5 भी कहते जी कुरान में ना हो। अब बताओ मैयत को गुस्ल हमने देना है फरिश्तों ने? बोलो ना। कफन, जनाजा, दफन, अजाब, हमसे ही बात नहीं है। अजाब किसने देना? अल्लाह ने नहीं, फरिश्तों ने। अल्लाह बगैर आपको नहीं देते ना, किसके दिन में? और जब अल्लाह फरिश्ते से फरमाए अजाब दे, तो फरिश्ता अल्लाह से कहना किस आयत में अजाब हो? जो काम तेरे करने के थे उस पर तूने कुरान नहीं मांगा, और जो काम फरिश्ते के करने थे उस पर कुरान मांगता है। नहीं बात समझे? और भाई जो तेरे करने के काम थे उस पर कुरान तू नहीं मांगता, और जो फरिश्ते के करने के काम उस पर कुरान मांगता है। अब कहते जी वो तो चुप हो गया। मैंने कहा मेरे पास आयात है, मैं पढ़ूंगा, लेकिन पहले बताना चाहता हूँ कि तेरी दिली कितनी कमजोर है। गुजशत दिन एक मैसेज चला, थोड़ी मर गया, मैसेज चला, मेरी बात सुने। मैं मजाक नहीं करता, पर हड़दर्मी नहीं करता, जातियात पे हमले भी नहीं करता। मैसेज चला, मुझे घर के जाने सुना है आमद से की कब्र से खुशबू आई है। मैंने कहा मैं तर्दीद भी नहीं करता, तय भी नहीं करता। कहते जी क्यों? मैंने तो सुनी बात करता हूँ,
गाजी अब्दुल रशीद शहीद हुए, उनकी कब्र से खुशबू आई। दरिया खान से अबकर खान से ये बयान किया कि ना ये झूठ है, बोहतान है, ना ये कब्र है, ना ये जन्नत का बाग है, खुशबू कैसे आई है। मैं कहता हूँ मादी हो, अगर इस कब्र से खुशबू मानोगे तुम्हारा अकीदा नहीं रहेगा, अगर अकीदा मानोगे खुशबू नहीं रहेगी। सुभान अल्लाह। नहीं समझे भाई, जब तुम्हारा अकीदा ये कब्र जन्नत का बाग नहीं है, खुशबू कैसे है। अगर खुशबू मानो तो फिर तुम्हारा अकीदा नहीं, या अकीदा मानो या खुशबू मानो, दोनों बातें तुम नहीं मान सकते। हमारे नहीं, हम लोग इस कब्र को जन्नत का बाग समझते हैं, अल्लाह में ऐसी कब्र से खुशबू आई हम मानते, राजीव तो शहीद की आई हम मानते, मान अब्दुल्ला शहीद के मानते, हमें तो कोई उज्जत नहीं है। तुम या अकीदा मानोगे या तुम खुशबू मानोगे, दोनों चीजें तुम नहीं मानोगे। यहाँ सात से बुरा है, मैं बयान के लिए आता हूँ, मेरे मेजबान ने कहा जी हमारा ये सात आठ साल का बच्चा से मुलाकात कर रहे हैं, लगाओ। मैंने पूछा इसकी खूबी क्या है, कहते हैं हमारे मामू मुकल्ले है, गैर मुकल्लन लड़की से निकाह हुआ, वो हमारे घर में उसने आकर मसाइल छेड़ती है, हम उनकी वासी को नहीं कहते, रफ नहीं करते। ये लड़का आपकी वीडियो सीरिया देखता है, आपके बयान सुनता है। इस लड़के का मामी मैं तो उससे बात करता हूँ सात आठ साल, मामी ने कहा करो बात। लड़के ने कहा किस मसले में बात करोगी, मामी ने कहा रफ हैंड है। किस लड़के ने कहा नहीं, हमारा और तुम्हारा बुनियादी इख्तलाफ तकलीफ पर है, अगर इमाम की तकलीफ करेंगे तो मसले भी मानेंगे, तकलीफ नहीं करेंगे तो मसले भी नहीं मानेंगे, मैं तुमसे तकलीफ में बात करूंगा। मामी कहते करो, उसने कहा फिर मेरा एक सवाल है, मुझे बताओ तकलीफ ईमान है या शिर्क है। नहीं समझ, तकलीफ ईमान है या शिर्क, बोलिए ना, तकलीफ ईमान है या शिर्क। उस लड़के ने कहा मामी जवाब बाद में देना, पहले जरा मेरी बात सुन ले। उसने कहा क्या मतलब, हमने कहा मेरा मामू मुकल्लद है और तुम गैर मुकल्लद हो, अगर तुम्हारा अकीदा है कि तकलीफ शिर्क है तो फिर मुशरिक के साथ निकाह नहीं होता, अगर तुम्हारा अकीदा है तकलीफ की मांग है तो फिर तुम गैर मुकल्लद नहीं रह सकती, अगर तुम तकलीफ को शिर्क होगी निकाह नहीं होगा, तकलीफ को ईमान कहोगी तुम्हारा मजहब नहीं रहेगा। नहीं समझे, तो वो समझ रही बात, अब 12 बजे के बाद बयान शुरू तो कुछ ही समझ आती है। अगर तकलीफ को शिर्क होगी तो निकाह बोलिए नहीं रहेगा, और ईमान को होगी तो अकीदा नहीं रहेगा। मैं कहता हूँ हमारी कब्र में खुशबू मानोगे तो अकीदा नहीं रहेगा, अकीदा रखोगे खुशबू नहीं रहेगी। तुम्हारी मर्जी खुशबू मांगो, तुम्हारी मर्जी अकीदा मांगो, अपने अकीदे पर बात करो। तवज्जो, मैंने कहा वसीले के बगैर वाली दुआ मानते हैं कुरान में है, वसीले वाली मानते हैं हदीस में है, जो बगैर वसीले वाली दुआ नहीं मानता वो कुरान नहीं मानता, जो वसीले वाली दुआ नहीं मानता वो हदीस नहीं मानता, जो बंद वाले कुरान भी मानते हैं, जो बंद वाले हदीस भी मानते हैं। सुभान अल्लाह। जो बंद वाले कुरान भी मानते हैं, जो बंद वाले हदीस भी मानते हैं, जो बंद वाले हदीस भी मानते हैं। बल्कि मैं एक बात कहना चाहता हूँ, हाँ हाँ मैं देवबंद का अकीदा बयान करते हुए कहता हूँ, खुदा की कसम देवबंद वाले को नमाज पे एतमाद नहीं है, रोजे पर एतमाद नहीं है, अपनी तिलावत पर एतमाद नहीं है, जितना एतमाद हजरत मोहम्मद की जात पर है। मेरी तिलावत मेरिया हो सकती है, मेरे बयान मेरिया हो सकती है, मेरी नमाज मेरिया हो सकती है, वजूद पैगंबर रिया से पाक है, तो जिसमें रिया का शुबा है उस पर एतमाद क्या करूंगा, जो रिया से पाक है एतमाद उस पे करना। किसी आशिक पैगंबर ने कहा था, उसने नबी के रोज नबी के मकान को देखा, पैगंबर के मकान को देखकर उसने यूं कहा था, या बदी अदल ले वजाना जी लग सुल्तान अल मुहर जी इन नबे कर अंत साकिर हो गई मुहताजी अल सुर जी। उस रोज जमान के मालिक पैगंबर, लोग हुकूमत बदन पे करते हैं, आप हुकूमत दिलों पे करते हैं, जिस मकान में आप रहते हैं ये जनाब और सूरज का मोहताज नहीं है, बल मुकलमा मूल हुज्जत होना जो मैया इतना शुक्र हो जाती। कयामत के दिन खुदा पूछेगा क्या लाए हो, लोग नमाज और रोजा पेश करेंगे, मैं रुखे मोहम्मद पेश करूँ। अल्लाह पेश करेंगे और मैं रुखे मोहम्मद, और मैं रुखे मोहम्मद
मोहब्बत पेश करूंगा। नमाज को मुस्तरद किया जा सकता है लेकिन पैगंबर के वजूद को वापस कैसे किया जा सकता है? अरे छोड़, मैं देवबंद के अकीदे की बात करता हूँ। जब मेरे शेख फजरिया रहमतुल्लाह अलैह ने फजाइल दुरूद शरीफ में लिखा है, मेरे शेख फजरिया फरमाते हैं, नमाज में रिया आ जाए मुस्तरद हो जाती है, रोजे में रिया आ जाए के मुंह पे माफ किया जाता है। वजूद पैगंबर की बात नहीं करता मैं, कहता हूँ वजूद पैगंबर पे पढ़ा जाने वाला दुरूद पाक इतना मकबूल है, अगर रिया के साथ पढ़ा जाए खुदा तब भी वापस नहीं करता, वापस नहीं करता। पैगंबर के वजूद किया, पैगंबर के दुरूद के रास्ते बदल दिए हैं। तो जो बदवानों को किस मुंह से गुजारते हैं पैगंबर कहता है। मैंने कहा इसलिए मैं बात कहता हूँ तवज्जो, मैं नुकता कर लगो। मैंने कहा ये खुद को मोहम्मदी कहने वाला, अगर तुझे यकीन है तो कल पूछना, इससे पूछ हजरत पैगंबर के वजूद को सीधा मांगता है, कहता है मैं नहीं मांगता। मैंने कहा तू मोहम्मदी कैसा है? इससे पूछ भाई तू नमाजी है? कहता है अल्लाह का शुक्र है। कहा पूछ भाई आप हाजी हैं? कहता है अल्लाह का शुक्र है, हाजी हाजी के जमाने पे खुदा का शुक्र अदा करता है क्योंकि वह हज के वसीले का कायल है। नमाजी नमाजी होने पे खुदा का शुक्र अदा करता है, वो समझते हैं नमाज मेरा वसीला बन सकती है। तू मोहम्मदी भी कहता है, मोहम्मद को वसीला भी नहीं मानता, तू कैसा मोहम्मदी है? मैंने कहा मैं नमाजी हूँ, नमाज का वसीला भी मानता हूँ, अरे हाजी हूँ हज का वसीला भी मानता हूँ, और इससे बढ़ के वजूद पैगंबर को वसीला मानता हूँ। मैंने यही कहा तवज्जो रखना। मैं एक बात कह रहा हूँ, कभी हमें लोग कहते हैं मैं वजूद पैगंबर की बात करता हूँ, लेकिन तो पैगंबर तो बड़ी बात है, जो बंद वालों से पैगंबर के शहर मदीना की बात कर। मुझे एक बंदा कहने लगा मौलाना इमाम बुखारी बड़े आदमी है। मैंने कहा बड़े नहीं बहुत बड़े आदमी है। काजी इमाम हनीफा? मैंने कहा बहुत बड़े आदमी है। कहते इमाम हनीफा भी बड़े हैं, इमाम बुखारी भी बड़े हैं। तो फिर आप इमाम अबू हनीफा को लेते हो तकलीर इनकी करते हो, इमाम बुखारी की क्यों नहीं करते? मैंने कहा हदीस से इनकी भी मानते हैं तकलीर इमाम अबू हनीफा की करते हैं। मुझे कहते हैं वजह क्या है? मैंने कहा वजह यह है हम उशा के मदीना है। कहते हैं क्या मतलब? इमाम बुखारी उशा के मदीना नहीं थे? मैंने कहा वो भी थे। कहते हैं फिर इसका मतलब क्या है? मैं कहता हूँ इमाम अबू हनीफा ये भी मदीना लेकर जाते हैं, इमाम बुखारी ये भी मदीना लेकर जाते हैं, लेकिन दोनों में फर्क है। अगर लाहौर से जहाज उठता हो और मदीना मुनव्वरा जाता हो और 5 घंटे में जाता हो, दूसरा जहाज लाहौर से मदीना मुनव्वरा जाता हो 1 जहाज 1 घंटे में जाता हो, आपका बात के दोस्तों मुझे तुम बताओ तुम किस जहाज पे जाना पसंद करोगे? 1 घंटे एक जहाज लाहौर से उड़े और मदीना मुनव्वरा 5 घंटे में जाए और एक जहाज लाहौर से उड़े और 1 घंटा में जाए, तो आज के मदीना वो 5 की बजाय 1 घंटे वाले बनेगा। मैंने कहा इमाम बुखारी मदीना लेकर जाते हैं, हमने इमाम बुखारी से कहा हमने मदीना मुनव्वरा जाना है। इमाम बुखारी कहते हैं बाकी काल हदसना अहमद इब्न अशकाब काल हदसना मोहम्मद इब्न हुदैल अन उमर इब्न लिकाकाए अन अबी ज़ुरआता अन अबी हुरैरा قال قال رسول اللہ درمیان میں 5 واسطے لایا ہے ہم نے امام حنیفہ سے پوچھا ہم نے مدینہ جانا ہے امام حنیفہ نے فرمایا ان ابی حنیفہ کا ان انس بن مالک قال قال رسول اللہ ان ابی حنیفہ کا ان عبداللہ ابن قنیص قال قال رسول اللہ ان ابی حنیفہ کا ان عبداللہ ابن حارث قال قال رسول اللہ ان ابی حنیفہ کا ان انس بن مالک قال قال رسول اللہ ان ابی حنیفہ کا ان واسطہ مدینہ جلدی مجھے مدینہ منورہ سے ویزا آ گیا ہے میں وہاں جانا چاہوں تو ریاض کمانا
کمانے کے لیے. مولوی صاحب فرمائیں گے حلال مال کمانا عبادت ہے بیٹا, مدینے میں تو بڑی برکت مال ہے, چلے جاؤ. پھر دوسرا بندہ جا کے پوچھے کہ مولوی صاحب میں جانا چاہتا ہوں مدینہ منورہ, لیکن میرا جی چاہتا ہے کہ میں پہلے نبی کے روزے پر جاؤں پھر مکہ جاؤں, تو میں نبی کے روزے کے لیے مدینہ منورہ جا سکتا ہوں؟ لیکن نہ, یہ تو شرک ہے, عجیب بات ہے. ریال کمانے کے لیے مدینے کا سفر جائز ہے, نبی کا روزہ دیکھنے کے لیے مدینے کا سفر جائز نہیں. جو بند والے کہیں گے ریال کی نیت سے مدینے کا سفر جائز ہے اور روزے کی نیت سے مدینے کا سفر بعد سے اجر و ثواب ہے, تو ریال کے لیے سفر کا قائل ہے, روزے کے لیے سفر کا قائل نہیں. ہم ریال کے لیے تو قائل تھے لیکن مدینے کو باعث سے اجر و ثواب مانتے ہیں. تو میں نے کہا جو بند اس کے رسول کو تم نے دیکھا ہی نہیں ہے, بلا مزا کہتا ہے. جو بند والے نہیں مانتے, نانا مانتے ہیں, اگر تجھے نظر نہ آئے میرے دوستوں میری بات کو تنقید نہ سمجھنا. آپ صبح دیکھ لیں یہاں پر کتنی اہل جس نے جماعت بنائی ہے تاریخ حرمت رسول کے نام سے. آپ اس کا بینر دیکھنا, بڑی بڑی فلیکسیں دیکھنا, اوپر پیغمبر کے روزے کی فوٹو تجھے نظر نہیں آئے گی. نماز تبلیغ کتاب دیکھنا, پیغمبر کے روزے کی فوٹو نہیں ہوگی, اوپر تصویر مدینے کی کھجور بھی ہوگی. جو بند کی کتاب دیکھنا, مکہ کی فوٹو بھی ہوگی, پیغمبر کے روزے کی تصویر بھی ہوگی. تو پھر مان لینا جو بند کا تعلق مدینے کے روزے سے ہے اور اس کا تعلق مدینے کی کھجور سے ہے. نہیں سمجھا؟ نہیں سمجھا؟ مدینے کی کھجور کا مطلب سمجھ گئے نا؟ یہ جاتا ہے کھجور کے لیے, دولت کے لیے, یہ جاتا ہے روزے باندھنے کے لیے. میرا تعلق روزے سے ہے, تیرا تعلق کھجور سے ہے, تو بات روزے اور کھجور کی ہے. میں کہتا ہوں اس لیے بات سمجھا رہا تھا, ہم وسیلے کے قائل ہیں. قائل ہیں یا نہیں؟ بولنا وسیلے کے قائل ہیں. میں مدینہ منورہ میں تھا, میرا ایک مریض آیا اور مجھے وہ کہنے لگا کہ مولوی صاحب مسئلہ پوچھ رہا ہے. میں نے کہا بتاؤ. کہتا ہے نبی کے وسیلے سے دعا مانگنا جائز ہے. میں نے کہا چل تو بتا کوئی وسیلہ جائز کیا ہے یا نہیں. ہم سے جو پوچھا تو تو بھی بتا نا. آپ فوراً سوال کا جواب نہ دیا کریں, کوئی سوال اس سے بھی کر لیا کریں تاکہ اس کو بھی کوئی دلیل کو سوچنی پڑے. مجھے کہتے ہیں نماز کا وسیلہ جائز ہے. میں نے کہا پھر؟ کہتے ہیں نبی کا جائز نہیں ہے. میں نے کہا مجھے یہ بتا نماز کہاں سے آئی تھی؟ کہتے ہیں عرش اللہ سے آئی تھی. میں نے کہا نماز خود آئی تھی یا کوئی لایا تھا؟ کہتے ہیں خود کو مل آئی تھی, حضور لائے تھے. میں نے کہا آنے والے کا وسیلہ دے سکتا ہے, لانے والے کا نہیں دے سکتا. نہیں سمجھا؟ بھئی قرآن آیا تھا اور نبی قرآن کو لائے تھے, آنے والے کا وسیلہ دیتا ہے, لانے والے کا وسیلہ نہیں دیتا. خود پیغمبر کی ذات نماز کا وسیلہ ہے, نبی نہ ہوتے نماز کیسے ملتی؟ خود قرآن کا وسیلہ پیغمبر کی ذات ہے, اگر پیغمبر نہ ہوتا قرآن کیسے ملتا؟ میں یہ بتا رہا تھا اگر قرآن کھولے گا تو آپ بغیر وسیلے کے ملتی ہے, اگر حدیث کھولے گا تو آپ وسیلے کے ساتھ دعا نہیں ملتی ہے. جو بند والے بدون وسیلہ دعا کے قائل ہیں قرآن میں ہے, وسیلہ والی دعا کے قائل ہیں حدیث میں ہے. قرآن بھی ایمان ہے, حدیث بھی ایمان. قرآن بھی ایمان ہے, حدیث بھی ایمان. مثال نمبر دو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی بن کر آئے ہیں, دعوت دے رہے تھے, یہودی مخالف ہو گئے. ایک وقت آیا کہ قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا. عیسیٰ علیہ السلام وہاں سے چلے اور ایک کمرے میں جا کے چھپے ہیں, یہودی پیچھے قتل کرنے کے لیے. عیسیٰ علیہ السلام نے کمرہ بند کیا, ایک یہودی اندر گیا. قرآن کریم کہتا ہے کما قتلوا ما صلبوا بلا کے چھپے رہو. اس یہودی کی شکل کو خدا نے بدل دیا, عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا. یہودی باہر آ کر کہتا ہے اندر عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں ہے. بولنے کا تو بھی کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہے, اسی کو پکڑا سنی پر چڑھا دیا. قرآن کہتا ہے نانا رفع اللہ, خدا نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ اٹھا لیا ہے. پھر حدیث مبارک میں موجود ہے قیامت سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے. توجہ کرنا, ہم آسمان پہ جانا عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ مانتے ہیں کیونکہ قرآن میں ہے, آسمان سے زندہ آنا یہ بھی مانتے ہیں کیونکہ حدیث میں ہے. قرآن بھی ایمان ہے, حدیث بھی ایمان ہے. کوئی آسمان پہ زندہ جانا نہیں مانتا جیسے عیسائی ہیں, وہ آسمان سے زندہ آنا نہیں مانتا جیسے جاوید غامدی ہے. ہم زندہ جانا بھی مانتے ہیں, زندہ آنا بھی مانتے ہیں. ہم زندہ جانا بھی مانتے ہیں, زندہ آنا بھی مانتے ہیں. میں جب کبھی موجودہ دور کے کسی بے ایمان شکالت کا نام لیتا ہوں تو بعض بچے کو بھی پریشانی آتی ہے. مولانا نے جس کا نام لے لیا, میں نے کبھی ہمیں پہرے دار کہتے ہیں, پہرے دار یہ نہیں دیکھتا کہ دیوار کو پلان کرانے والا داڑھی والا ہے یا داڑھی گھومنے والا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ جو پلان کر آ رہا ہے رات کو ڈکیتی مارنے کے لیے, یہ بگڑی والا یا ٹائی والا ہے. اگر مرزا قادیانی بگڑی
कमीज बांध के दिन पे डकैती मारेगा, हम तब भी तस्दीक करेंगे, पर अगर सदर जवेद खानी ये टाई पहन के डकैती करेगा हम तब भी तस्दीक करेंगे। दुनिया के डाकू को किसी दर्जे में बर्दाश्त किया जा सकता है, लेकिन दीन के डाकू को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। तो ईसाइयों ने जिंदा जाना मान लिया, लेकिन ईसाइयों ने क्या जिंदा गए नहीं थे, जिंदा आएंगे, और ये कहते हैं कि जिंदा गए नहीं जिंदा आएंगे भी नहीं। तो हम कहते हैं हमने ईसा इस्लाम का आसमान पे जिंदा जाना माना, कुरान की वजह से आसमान से जिंदा आना माना, हदीस की वजह से हम कुरान भी मानते हैं हदीस भी मानते हैं। कुरान न माने तब भी बेईमान है, हदीस न माने तब भी बेईमान है। तवज्जो, अल्लाह के पैगंबर के घर में पैगंबर की बीवियां भी हैं, पैगंबर की औलाद भी है। हमने कुरान करीम उठा के देखा, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबअनकुम रिज़्ज़ा अहले बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। कुरान की आयत उतरी है, अल्लाह फरमाते हैं हमने अहले बैत को पाक रखने का फैसला कर लिया है, पाक करने का नहीं पाक रखने का, पाक तो पहले से थे उनको पाक रखना है, पाक करना और होता है और पाक रखना नहीं समझे, पाक करना और होता है पाक रखना और होता है। हमने इनको पकीदा रखने का फैसला किया है। जब ये आयत उतरी है उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर था, उम्मे सलमा ने कहा या रसूल अल्लाह, जब ये आयत उतरी है हदीस मुबारक में है, हज़रत अली को नबी पाक ने बुलाया, हज़रत ज़हरा को बुलाया, हसन हुसैन को बुलाया, फजल हम भी निसाई इनको चादर के नीचे लिया, फिर फरमाया अल्लाह हा बुलाए अहले बैत, अल्लाह मेरा अली भी अहले बैत है, अल्लाह मेरी ज़हरा भी अहले बैत है, हसन हुसैन भी अहले बैत है, फजल अन्हुम रिज़्ज़ा वत्तहीर वत्तहीरा, अल्लाह ने इनको भी पाक रखना। तवज्जो, अब एक पैगंबर की बीवियों का मामला है, एक पैगंबर की औलाद का मामला है, हम नबी की बीवी को अहले बैत कहते हैं ये कुरान में दर्ज है, हम नबी की औलाद को अहले बैत कहते हैं ये पैगंबर की हदीस में है, हमने नबी की बीवी अहले बैत मानी कुरान की वजह से, पैगंबर की औलाद को अहले बैत माना पैगंबर के फरमान की वजह से, हम कहते हैं नबी की बीवियों को अहले बैत मानना ईमान है, नबी की औलाद को भी अहले बैत मानना ईमान है। जो नबी की बीवी को अहले बैत न माने ये कुरान को नहीं मानता, जो पैगंबर की औलाद अहले बैत न माने ये हदीस को नहीं मानता, कुरान न माने तब भी बेईमान है, हदीस न माने तब भी बेईमान है। हम नबी की बीवियों को भी अहले बैत मानते हैं कुरान की वजह से, पैगंबर की औलाद को अहले बैत मानते हैं पैगंबर के फरमान की वजह से, पैगंबर के फरमान की वजह से। चलिए नंबर चार के साथ, अल्लाह के नबी की दो जिंदगियां हैं, एक नबी की दुनिया वाली जिंदगी है, एक नबी की कब्र वाली जिंदगी है। नबी की दुनिया वाली जिंदगी दे, नबी यहाँ भी नमाज पढ़ते हैं, नबी की कब्र वाली जिंदगी दे, नबी वहाँ भी नमाज पढ़ते हैं। हमने पैगंबर की दुनिया वाली नमाज को देखा, तो कुरान कहता है बाप रब्बा का हत्ता याद या कली की, पैगंबर जब तक वफात न आए आपने नमाज पढ़ते रहना है, इबादत करते रहना है। नबी की दुनिया वाली नमाज का तस्करा कुरान में है और हदीस मुबारक में है, अल अंबिया व हयाम की कुबूर युसल्लून, अंबिया कब्रों में जिंदा और नमाजें पढ़ते हैं। तो नबी की दुनिया वाली नमाज ये कुरान में है, जिसे मानना ईमान है, पैगंबर की कब्र वाली नमाज ये हदीस में, जिसको मानना ईमान है, नबी की दुनिया वाली नमाज न माने ये तब भी बेईमान है, पैगंबर की कब्र वाली नमाज न माने तब भी बेईमान है। जो बंद वाले नबी की दुनिया वाली नमाज भी मानते हैं, कब्र वाली नमाज भी मानते हैं, मानते हैं या नहीं, बुलंदाबाद से मानते हैं या नहीं, दुनिया वाली नमाज भी मानते हैं, कब्र वाली नमाज भी मानते हैं। जो बंद का कीदा है कि अंबिया के कब्रों में जिंदा है, और अंबिया कब्रों में जिंदा है, जो नबी को कब्र में जिंदा मानता है आप सुन्नत वल जमात है, जो नबी को कब्र में जिंदा नहीं मानता वो अहले बिदअत है। वो तो नहीं करते, मैंने कहा वो करें तो सही, नहीं समझा
वो करे तो सही, अब जवाब मिलना अब नहीं करते। अब कहते हैं क्या अल्लाह ने इसका कुरान अजीब कब्र में पूछना है, हशर में सवाल होगा। मैंने कहा पहले ये सवाल होना था तब खत्म हो गया, आज तक जो तुमने मसला छेड़ा था। कभी कहते इस मसले को अवाम में बयान ना करो, मैंने कहा शुरू तुमने की जरूरत हमें हो, तुमने बयान किया तो ठीक था, हम आवाम को समझाए तो गलत है। हम बाबा के दोहल कहते हैं, हम भी आगे इस्लाम कब्रों में الحمد للہ رب العالمین
والسلام علی رسول وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں سے قبول فرما دے، غیر حاجات کو پورا فرما دے، مشکلات کو دور فرما دے، عافیت کے ساتھ دین کی خدمت کے لیے قبول فرما دے۔ اتنے ہزار رشید لائے ہیں تمام کریم تمام بانا قبول فرما دے، خاتم ایمان خاتم بالخیر فرما، قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ۔ Thank you.